बड़ा त्यौहार बड़ी खुशियाँ मुल्क भर में ईद अलाजहा मजहबी जोशो खरोश से मनाई जा रही है विफाक दाल हुकूमत की फैसल मस्जिद में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तेमाल लाहौर में दाता दरबार मीनार पाकिस्तान जामिया नैमिया और मंसूरा में नमाज ईद अदा की गई वजी के मुशीर राना सनाउल्ला ने फैसला बदा वजी खैबर पखतुखा अलीमी गंडापुर ने डरा इसमाइल खान ने नमाज ईद अदा की गवर्नर पंजाब सरदार सरी मैदल ने अटक पी पी रह मौला बख्शानियों ने हैदराबाद में ईद की नमाज पढ़ी और कराम ने फलसफा कर्बानी पर रोशनी डालते हुए कहा आज हमें सबर इसी का दर्श मिलता है की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं भी की गयी लाखों मुसलमान सुनते इब्राहिमी पर अमल करते हुए अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान कर रहे हैं समा फैमिली की जानव ऐसी ईद की खुशियाँ मुबारक वजीर आज और फील्ड मार्शल आज मुनीर की कौम को एक ही मुबारकबाद आज कुर्बानी इतार और भाईचारे का जज्बा असर जिंदा करने का दिन है आज अली का पैगाम शहबाज शरीफ ने कहा ईद का पैगाम जानवर की कुर्बानी तक महदूद नहीं बल्कि आला मखाद के लिए और मफाद कुर्बान करने का दर्ज देता है खुशहाली और इजहार विफाई वजी अब्दुलम खान की भी को मुबारकबाद कहा बुनियाद और मरसूस के शौद की तो फैल आज ये त्यौहार मना रहे हैं हुकूमत की तमाम सियासी जमातों को साथ चलने की दावत राना सनाउल्ला ने नमाज ईद के बाद गुफ्तगू में कहा पहले चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर इतफाक के राय करें फिर सियासी मामला भी देख लेंगे उमर अयूब को वजी आजम की दावत कबूल करने का मशवरा पाकिस्तान और सऊदी अरब इस स्ट्रेटेजिक शराखतदारी को वुस्सा देने आरोप मुतफ़ वजीर आजम की सऊदी वलीहर ऐसी मुलाकात भारतीय जारत ऐसी आगा किया कशीदगी में कमी और पाकिस्तानी मौके की हमारे आरोप इजारे का शखर ईद की मुबारकबाद दी शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान खिते में अम के लिए पुराजन है अपने दिफा में भारतीय जारीियत का जवाब दिया खत में पायदार अम मुजात ऐसी ही मुमकिन है फील्ड मार्शल आसम नायब वजीदार वजीर दाखला नकई और वजी की भी मुलाकात में शिरकत बाहमी दिलचस्पी के उमूरों दो तरफ आरोप बातचीत तजारत और समयकारी मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तानी वफ़ के एजाज में खूसीना मोहम्मद बिन सलमान खुद गाड़ी ड्राइव करके शहबाज शरीफ को लेकर गए दोनों रहनुमाओं के दरमियान गैर रश्मि गुफू भी हुई पाकिस्तानी वफ दौरा मुकम्मल होने के बाद वापस वतन पहुँच गया वजी आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसफ़ मुनीर ने उम्र की सदत हासिल कर ली पाकिस्तानी वफ्त के लिए खाना कहबा का दरवाज़ा खसूसी तौर पर खोला गया वजी आजम और फील्ड मार्शल ऑपरेशन बुरानू मरसूस में शानदार फतह आरोप रबे कायनात के शुक्र गुजार माशी मैदान और आवामी फलाह के इकदाम में कामयाबियों आरोप भी इजहार तशक् मजलूम कश्मीरी और फलस्तनी मुसलमानों के लिए खसूस दुआएं महाभारत जामे मुरात के लिए किरदार अदा करना चाहिए जब भी दहशत गर्दी होती है भारत जंग पर उतर आता तो है खिते में न्यू नॉर्मल मुसलत करने की कोशिशों से आदमी जंग का खतरा बढ़ जाएगा फिर अमेरिका को मुदाखरत का वक्त भी नहीं मिलेगा बिलावल बुटो ने खबरदार कर दिया फ्रांसीसी मीडिया को इंटरव्यू में कहा मोदी सरकार का मुजाकर ऐसी फरार समझ ऐसी बारह कश्मीर को भी एजेंडे में शामिल करना जरूरी है पाकिस्तानी वफ की वाशिंगटन में अमरीकी कानून सासों के ग्रुप और अड़कारी कांग्रेस की मुलाकातें की अहमियत उजागर की शहबाज शरीफ ने मीशत बेहतर कर दी पाकिस्तान में गामजर हो गया वजीम की क्यादत आरोप फील्ड मार्शल आसि मुन जंगी हिमत अमली ने भारत के खिलाफ वतह दिलवाई सैयद आसि मुनीर फील्ड मार्शल केहदे के, के हकदार थे नवाज शरीफ के लंडन में मीडिया ऐसी गुफ्तु समरियाल जिमी इलेक्शन में नून लीग की जीत आवाम केतर करार कहा मरियम नवाज पंजाब के आवाम की बेहतरी के लिए अनथक मेहनत कर रही है मुस्लिम लीग नून के सदर ने सेंट्रल रीजन पार्क मस्जिद में नमाज ईद अदा की की तैयारी हर चीज पर भारी रात गए बाजारों में गहमा गहमी। मैचिंग जुनून पर रहा आखिरी वक्त में जूतों चूड़ियों और जुरी की तलाश मेहंदी के स्टॉल पर रश हर कोई खूब से खूब दर् नजर आने की कोशिशों में मगर ब्यूटी पार्लर आरोप भी रश ईद पर कसाबों की चंद तीनों दिनों के लिए अलग अलग रेट मुकर लाहौर में बकरा जबा करने का मुआवजा आठ ऐसी दस हजार गाय जबा और ऊँट नहर करने का रेट पचास हजार मुकर कराची में तीन मन की बछिया के लिए पंद्रह से बीस हजार चार से सात मन तक ऊंट का मुआवजा सत्तर हजार से एक लाख रुपए होगा इस्लामाबाद में पहले दिन गाय बैल जिबा करवाने पर बीस से तीस हजार देना होंगे दूसरे और तीसरे दिन का रेट पंद्रह से पच्चीस हजार मुकर्रदेशी चले गए लाहौल समाज बड़े शहर खाली सड़कों आरोप होगा आरम्भ दिन भर बस सड़ों आरोप रश कई कई घंटे इंतजार ट्रांसपोर्टर्स की लूट मार मन माने किराए की वसूली ओवरलोडिंग आरोप इंतजाम का एक्शन भारी जुर्माने आए कराची ऐसी ट्रेनों की रवानगी में दाखिल मुसाफरों की बड़ी तादाद के अंत स्टेशन पर ख्वार होती रही ईद के तीनों रोज मुल्क में शदीद गर्मी की पेश गई लाहौर में दर्ज हरारत छियालीस डिग्री तक जाने का इम्कान, दीगर इलाकों में भी पारा हाई रहेगा सिंध और बलोचिस्तान में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान खाली मुबारक में ईद का दूसरा रोज अल्लाह के मेहमान भी ईद की खुशियाँ मनाने में मसरूफ लाखों हजार की नमाजें ईद के बाद इब्राहिमी की अदाय खोल दिए तो कमर हरा मुकमल शिलसिला जारी रहेगा चीन की पाकिस्तान को फिफ्थ जनरेशन जय थर्टी फाइव स्टेल्स लड़ाक तैयारे और जदीद तरीन मिजाइल डिफेंस सिस्टम देने की पेशकश एक लाख पाकिस्तानियों को आई टी और ए आई की तरबियत दी जाएगी तीन आशारिया सात अरब डॉलर कर्ज की अदायगी भी मौखर की जाएगी गलियों में ईद के रोज भी मौत का रक्त फरिश्ते आज की भूखे खाना न मिलने पर बिलकते रहे दो बेटे खोने वाली मां की आहो से दुनिया को जगाने की कोशिश इसराइल की जानब ऐसी बारूद की बारिश मजीद नौ शहादतें खान में मुजाहिदीन का मुंह जवाब पांच से फौजी मार दिए मेरा इलॉन मस्क से बात करने का कोई इरादा नहीं अमरीकी सदर की साफियों से गुफ्त गु। कहा इलॉन मस्क के हुकूमती को खत्म करने पर वार कर रहे हैं पाक भारत जंग का भी तस्करा कहा दोनों अगले मरले में जौली हथियार इस्तेमाल कर सकते थे मेरे तजारत से मुतालिक बात करने पर दोनों मुल्कों ने जंग रोकी यूक्रेन ने प्यूटिन को बम्बारी का जवाब खुद पेश किया रूस यूक्रेन जंग का जिम्मेदार बाइडन को करार दिया सरेंडर कर चुके ये सच है अमरीकी सदर ग्यारह बार कह चुके उन्होंने सरेंडर करवाया ट्रंप के बयान आरोप भारतीय वजीर के मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकला राहुल गांधी की फिर चढ़ाई इंडियन अपोजिशन लीडर ने अपने ही वजी को निशाने आरोप ले लिया बांग्लादेश में आम इंतबात आइंदा बरस अप्रैल में होंगे तफसीली रोड मैप इलेक्शन कमीशन देगा वही हुकूमत के सरबरा मोहम्मद यूनिस का ऐलान कहा इलेक्शन का फैसला गवर्नेंस और इंतजामी इस्ताहार दे कर किया मुलाजमीन को महंगाई के तनाब ऐसी रिलीफ मिलेगा नए बजट में तनखा में दस फीसद इजाफे एक ऐसी सोलह तक के मुलाजमीन के लिए तीस फीसद अलाउंस की तजवीज वजी आजम हतीफी फैसला दस जून को काबिना इजलास में करेंगे इकतदी सर्वे नौ जून को जारी होगा कराची में कुर्बानी का बेफरा जानवर अब्बासी शहीद अस्पताल के ट्रामा सेंटर में दाखिल हो गया डॉक्टर्स और मरीजों की बॉर्डिंग वीडियो सोशल मीडिया आरोप वायरल और क्रिकेटर्स ने भी कुर्बानी के जानवर खरीद किए वही और हारिस रफ ने साढ़े आठ लाख में बारह दम्बो का सौदा किया व्यापारी और खिलाड़ियों के दरमियान दिलचस्प गुफ्त वायरल हो गयी उम्मीद करता हूँ की आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़